हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लैपटॉप पोर्ट्स के बारे में पढ़ेंगे और इसमें ये देखेंगे कि लैपटॉप पर कौन कौन से पोर्ट्स होते हैं और इनके फंक्शन क्या हैं। सबसे पहले हम USB पोर्ट्स की बात करते हैं। USB स्टैंड फॉर यूनिवर्सल सीरियल बस। आपको तकरीबन हर लैपटॉप पर USB पोर्ट देखने को मिली होंगी, लेकिन इसकी मुख्तलिफ टाइप्स हैं जिनको हम इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। इससे आप लैपटॉप पर मुख्तलिफ टाइप्स की डिवाइसेस को कनेक्ट कर सकते हैं, जैसा कि एक्सटर्नल हार्ड डिस्क कनेक्ट कर सकते हैं, स्कैनर कनेक्ट कर सकते हैं, प्रिंटर को कनेक्ट कर सकते हैं, माउस को कनेक्ट कर सकते हैं, कीबोर्ड को कनेक्ट कर सकते हैं और कैमरे को कनेक्ट कर सकते हैं। इस तरह स्मार्टफोन को भी आप कनेक्ट कर सकते हैं और इससे आप डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मज़ीद आप USB की हाइलाइट्स आप इस वीडियो में देख सकते हैं। इसके बाद लैपटॉप के जिस पोर्ट की हम बात करेंगे वो है HDMI। HDMI स्टैंड फॉर हाई डेफिनेशन मीडिया इंटरफेस। अगर आप किसी वीडियो या प्रेजेंटेशन को किसी बड़ी स्क्रीन पर देखना चाहते हैं तो इस मकसद के लिए भी हम HDMI का इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह प्रोजेक्टर का इस्तेमाल करने के लिए भी हम HDMI का इस्तेमाल करते हैं। लैपटॉप के इस पोर्ट की हाइलाइट्स आप इस वीडियो में देख सकते हैं। इसके बाद हम लैपटॉप की एथरनेट पोर्ट के बारे में बात करते हैं, जिसको लैन पोर्ट भी कहा जाता है। एथरनेट पोर्ट या लैन पोर्ट का इस्तेमाल हम इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए करते हैं, जहां से आप इजीली इंटरनेट केबल को कनेक्ट कर सकते हैं। मज़ीद इस पोर्ट की हाइलाइट्स आप इस वीडियो में देख सकते हैं। इसके बाद लैपटॉप के जिस पोर्ट की बात करेंगे वो SD पोर्ट है। SD पोर्ट का मतलब है सिक्योर डिजिटल। बहुत सी डिवाइसेस में SD कार्ड इस्तेमाल होता है, जैसा कि फ़ोन, टैबलेट और कैमरा वगैरह में। आपको बहुत से लैपटॉप्स में या तो SD या मिनी SD पोर्ट या इन कार्ड्स के लिए स्लॉट मिलेंगी। लैपटॉप के इस पोर्ट्स की हाइलाइट्स आप इस वीडियो में देख सकते हैं। इसके बाद लैपटॉप के जिस पोर्ट की बात करेंगे वो है ऑडियो पोर्ट्स, और ये स्टैंडर्ड ऑडियो जैक होते हैं। इसमें आप हेडफोन और माइक्रोफोन में कनेक्ट कर सकते हैं। मज़ीद इस पोर्ट को आप इस वीडियो में देख सकते हैं।
इसके बाद हम लैपटॉप के जिस कनेक्टर की बात करेंगे वो है लैपटॉप का चार्जर कनेक्टर या पावर कनेक्टर। ये चार्जर लैपटॉप को पावर सप्लाई फराहम करता है और इसका काम एसी वोल्टेज को डीसी वोल्टेज में तब्दील करना है। लैपटॉप के इस पोर्ट की हाइलाइट्स आप इस वीडियो में देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हमने लैपटॉप के पोर्ट्स के बारे में तफसील से पढ़ा।